तो मानसिरा वालों तो आमना के लाल सपा पारी पर खड़े होकर ला फरमाया मक्का वालों किसी काले तो को तो किसी तो गोरे पर तो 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 किसी गोरे को तो किसी काले पर कोई फजीले तासिल तो नहीं है तुम सब आदम की औलाद हो आदम मट्टी से पैदा किया गया तुम भी मट्टी से पैदा के वो क्या लाम अल्लाह इलाहा इल्ला अल्लाह इलाहा कबर में नहीं पूछा जाएगा तू बंगाली बलोची सिंधी पठान सिंधिया पठानिया गुजरे या, या खान तू भी मोहम्मदी में भी मोहम्मद पत्तो है वाला ना बत्ती की गैस मंजूर दी है हम पंजाब की गैस मंजूर करावा निको मेरा पूछ सर शिजहान हो गयो निको सरदार शोक हो गयो निको सरदार लिया हो गयो इनशा वादी बालाकोट के गाँव गाँव ते मल्लो मला ते करिया करिया लपी आती है दुआ की आवाज गुजेगी और इन हमने बड़ा सोच हुआ जुड़ो लड़ाई बिटकी इस जला में मरो उसके लौकी के लिए हमने इन अल्लाह करे अक्रम दुरा भाई को मुशरफ पाई को, को क्रश् को और सूदिया गवर्नमेंट का जिन्होंने हमारी मुश्किल करी हमारा साथ दियो और इनशाई थे मीटिंग की उसमें मैंने तो यकीन दानी की है की इनशाला लो जो लोग शहीद हुए उनके लिए इन पाँच हजार अल्लाह नाजरी मैं हूँ आपको पहुंच चौधरी इस वक्त जिसको मौजूद डिस्ट्रिक्ट मानसरा के अंदर मौजूद हो मेरे साथ जो शशियत मौजूद है मुनीर शाह मुनीर शाह के हवाले से मैं आपको ये बताता चलूँ कि मुनीर शाह की मानसरा के अंदर जो है हंसी मजाक की वीडियो जब भी वायरल होती है लोगों के चेहरों पर मुस्करतें बखेर देती है तो मेरे साथ मौजूद है मुनीर शाह मुनीर शाह से बातचीत करते हैं और इनसे थोड़ा सा हाल वाल पूछते हैं असल मुनीर भाई वालेकोल सर कैसे है मुनर भाई ठीक ठाक का शुक्र है अच्छा मुनीर भाई रमजान शीफ कैसा गुज़र रहा है आपका रमज़ान बहुत अच्छा गुजरे अल्लाह का शुक्र है काफी अर्थात आप गैब रहे लोगों के लोग आपको जो है ना वो देखना चाहते थे तो कहाँ पे गैब थे आप क्या मसूरफियत थी आपकी दुकान पर थाों का लगाया हुआ था इसीब का अच्छा अल्लाह ताला ने आपको सलाहियत दी है आप कमेडी महतलिफ जुबानों के आप नकल भी करते हैं मानसरा के अंदर जितनी भी सियासी शैसी, शैसीत के अमल में सरदार मोहम्मद यूसफ साहब है उसकी आप नकल करते हैं उसके अलावा और एम एन एम पी ए की नकल करते हैं फिर आप क्रिकेट टूर्नामेंट की आप कमेटी करते हैं उसके अलावा आप जो है पाकिस्तान की सियासी समाजी शख्सियत के, के हवाले से एक तबसरा भी करते हैं तो ये इतना नॉलेज आप कहाँ कहाँ पास कैसे आप कर सकते हैं आप टी ती, वी के आगे बैठता हूँ उनको कहज कर लेता हूँ अच्छा। तो फिर उनकी तकरीरें करता हूँ अच्छा। तो ये खुद ब खुद याद हो जाते हैं तो तालीम कितनी हासिल की है मनीर भाई आपने किया है गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल नंबर वन मानसरा से तो वहीं से किया उसके बाद नहीं पढ़ाऊंगा अच्छा आप कितने बहन भाई हैं चार बहने एक भाई चार बहनों के एक भाई है है। तो साहब क्या करते हैं आपके मेरे भाई मेरे वाले और वालदा दोनों फौत हो चुके हैं वाले जो थे जब मैं एक माँ का था और जो वालदा है दो हजार दस में फौत हो मेरे आपसे बड़ी हैं छोटी हैं नहीं सारी बड़ी हैं सारी शादी छोटे तो अभी आप घर में अकेले होते हैं नहीं चाचा के पास रहते हैं तो शाह आपने शादी की या नहीं की शादी नहीं की आपकी एज कितनी है

और सिंपल सी लड़की हो हो हो। हो? हो वो ठीक है। पढ़ी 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 लिखी हो या लिखी या कितनी हो। हो। पास हो ना? आपके बराबर होनी चाहिए अच्छा मनीर भाई आप जो है ना मुझे ये बताएं मानसरा के अंदर आपको कौन सा आपको लगता है प्यारा और शफी को जो सियासत में जो आपको अच्छा लगता है मैंने अच्छा लगता है इसीलिए आप उसकी नकल भी करते हैं अच्छा मुनीर भाई आप अक्सर जो ना टीवी चैनल में आपको देखे गुजरी से में आप बोलते हैं हालांकि आप शहीद हैं आप गुजरी आती है जी क्योंकि हम उधरी रहते हैं उधर ज्यादातर गुजर बरादरी के लोग हैं उनके साथ काफी गपशपी है और सही शक्ल बालाकोट क्या है हमारा गाँव है पतलांग वहाँ पे अच्छा बेसिकली बालाट से जी बालाट से बाट कहाँ से आप किस फिर ये पतलांग ये यूनियन से बनी हमारा गाँव आ जाते हैं उसके पास ही गाँव है बोले साहब करके में आए जी ये जल्जले के बाद आए ना दो हज़ार पाँच के पास हूँ तो जो चाचा जो हैं वो तहसीलदार बंदोबस्त लगे हुए यहाँ मानसरा के अंदर उनके पास रखा अच्छा ये दुकान आपने डाली हुई है पतंग आप बेचते हैं जी ये जब गर्मी होती है तो उसमें पतंग और पतंगियाँ होती हैं जब ये सीजन ख़त्म हो जाए फिर सुबह से पकौड़े शोड़े चिप्स चिप्स ये लगाता हूँ सरकारी नौकरी पर आपने कोशिश नहीं की अप्लाई नहीं किया आपने सरकारी नौकरी की बहुत ख्वाहिश है लेकिन कोई लगाता नहीं है बहुत मरतबा बाबू सलीम को मैंने कहा है अहमद शाह साहब को भी कहा है।, है अभी अभी मेरे लिए नौकरी ज़रूरत है तो अगर वो मेहरबानी करें तो नौकरी उसके से थोड़ा सा आप कम्यूनिटी करके दिखाएँगे सर सब को आप जो है जज़ले में जो आपने वो कम्यूनटी की थी उस वाले से और आप जो करना चाहते हैं गोजरी जो में आप थोड़ा करें जो आपके अजीत देखने वाले हैं ये दो हज़ार जब पाँच का जजला हुआ था तो उस वक्त सरदार मोहम्मद यूसफ जो थे हमारे ज़िला नाजुम मानसरा थे और उन वहाँ पे जो जितने भी लोग आए बालाकोट के अंदर तो वहाँ उस वक़्त के डीसी सी शकील कादर साहब ने सदर परवेज़ मुशरफ साहब को जल्ले के बारे में ब्रीफ़ दी थी, थी वो भी आपको सुनाऊँगा और सूदी सफीर वहाँ पर आए उन्होंने क्या किया अमरीकी वजीर खारजा ने क्या किया फिर उनका इस्तेबाल किसने किया तो वो आपको हम आपको बाला कॉलेज आते हैं जहाँ सदर पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया जनरल परवेज़ मुशरफ और उनके साथ अमरीकी वजला खलीफा अब्दुलमालिक बिन वलीद अलीहान और अमरीकी वजी खारजा कशीन वज़ीर वजी करम दुरानी और दिगर मक्रीन खिताब करें इससे पहले जो है सदर जनरल परवेज मुशरफ को डिप्टी कमिश्नर मानसरा शकील कादर जल्ले के बारे में ब्रीफते रहें दिपै जितना के कमे के गू लाबालक और फर्स्ट ए को आटे इकाइए एस पी मानसरा

إلى لا وكان ولا جلشان مدد الله مسلمين في زلزلا كبير سوديا باكستان رقيقا جدا وسوديا مدد الله مسلمين في بلد البلكوت أربعين ميتان ريالية الباكستان سوديا خل الشهير خم الله وزوق قال بط طلقاتين جدتين نسنانين الملقين المشكل وقت كبير وسوديا مدد الله إخوة الباكستان mo ke baat karta hai amreeki kaha i like the pakistani people of ashwick come in ka zamote na pe na patishon people and I give me up to show to and, and shots seventy thousand dollars give me in pakistan i love the pakistani people of ashwick i'm very thankful for who is musharraf in president of pakistan and president american is a bush is a good help in a poor pakistani people इस मौके आरोप मनसिला की मशहूर शख्सियत जिला नाजम मानसरा सरदार मोहम्मद यूसुफ ने कहा वाला तमो बत्ती की गैस मंजूर है हम पंजाब की गैस मंजूर लिखो मेरा सरदार शजहान हो गयो लिखो सरदार शोकत हो गयो लिखो सरदार लिया हो गयो इनशा वादी बालाकोट के गाँव गाँव मला ते करिया करिया ते लपी आती है दुआ की आवाज गुजेगी और इनशा हमने बड़ो लड़ाई के लिए इन अल्लाह करे अक्रम दरानी भाई को मुशरफ पाई को, को क्रिस्टियान रोकबाजी को और सूदिया गोरमेंट का जिन्होंने हमारी मुश्किल कड़ी हमारा साथ दिया और हमने पलते उसमे मैंने तो दानी की है की इन लो जो लोग शहीद हुए उनके लिए इन पंजा पंजाब हजार पाकिस्तानी इनशाला आप लोगों ने घबराना नहीं है इंशाल्लाह हुकूमत आपके साथ है और जो लोग यहाँ पे शहीद हुए हैं जो लोग जख्मी हुए हैं उनको इंशाल्लाह हुकूमत पाकिस्तान आपको तना नहीं छोड़ेगी और मैंने ये वादा किया है वजी खारजा शेख खुर्शीद महमूद कसूरी की हिदायत में उसको मैंने स्पेशल तौर पर हदायित की इंशाल्लाह वो जल्दी वाला कोर्ट का दौरा करेगा और जो लोग शहीद हुए हैं उनको पचास हजार रुपये की चिकूमत इंशाल्लाह देगी और मुखबादर इन शाह उनको गर्व बनाकर देंगे ये मेरा पाकिस्तानी आवाम से वादा है

तो इस वक्त सरदार मोहम्मद यूसुफ की जो विकेट कीपर की टीम के विकेट कीपर हैं काजी वसीर रहमान सिंकि वाले वो विकेट कीपर विकेट कीपर हैं वो उनके साथ ओपनिंग भी कर रहे हैं और पीटीआई की तरफ से अहमद हुसैन शाह को फर्स्ट ओवर के लिए लाया गया है बाबर सलीम जो है इस सकत जो पी टी की जो टीम की क्यादत जो है वो बाबर सलीम ए, आजम खान स्वाति कर रहे हैं तो आज़म खान स्वाति टीम के कैप्टन हैं और इस वक्त उन्होंने पहला ओवर ही अहमद शाह को देने का ऐलान किया है सामना करेंगे सरदार मोहम्मद यूसफ अहमद चाय अच्छी गेंद की सरदार यूसुफ उस गेंद को कट करना चाहते थे वहां पर फील्डर मौजूद थे शहजादा गुस्ताफ उन्होंने थ्रो ली और सरदार मोहम्मद यूसुफ एक रन लेने में कामयाब हुए अहमद शाह की बड़ी बढ़िया ओवर सरदार यूसुफ अहमद शाह ने तीन ओवर किए चौदह रन देकर दो खिलाड़ियों को आउट किया सरदार मोहम्मद यूसुफ बाईस रन बना के आउट हुए कासिम शाह तेरह रन बनाने के बाद आउट हुए और वजी जमान खान जो थे वो भी नून की तरफ चले गए उन्होंने सिर्फ एक रन का खाता खोला वो भी आउट हो गए इस तरह जो है पीटीआई जो है सत्रह रन से ये मैच जीत गई है जी। शाहवत है मानसरा के, के मशहूर जो कोरोना में शहीद हो गए थे शाहब लजीज साहब तो उनकी आवाज़ याद में आपको ताजा करना चाहता हूँ उनकी आवाज़ में नबी पाकिस्तान बयान करना चाहता हूँ इलाही मेरा हो या न रहो रहे पर तमन्ना है मुखमद इज्जत रखे मोमिन का ये किरदार है मोमिन की यह बेचान एक हाथ में खो तलवार एक हाथ में कुरान बानसरा वालो आमना के लाल पारी पर, पर खड़े होकर लान फरमाया मक्का वालों किसी काले को किसी गोरे पर किसी गोरे को किसी काले पर कोई फजीले नहीं है तुम सब की आदम मट्टी से पैदा किया गया तुम भी मट्टी से पैदा क्यों क्या लान इला

And the ICC champion, Taki. Pakistan is the uh, one that to toss and given us two. Sorry, India is the uh, one that to toss and uh, given us two ball casts and Pakistani opener. Fakhiz Zaman and Azhar Ali in a two opener a left and right combination. And uh, uh, this is the three danger balling Bumrah. at Bumrah. Excess Bumrah is balling. Fakhar to play. Fakhar is a lovely shot and this is a big set. The cross boundary in Pakistan. India is a deep trouble at this time. Danger man. Second ball in the air. This is a catch and the ball. This is a no-ball. The big life went to Fakhar Zaman. Fakhar is a danger man in Pakistan. Now is the India-Pakistan target, 232. but is Indian opener. Rohit Sharma and Shakhtar Diwan. The bowling by to army Amir is a period young that is a that The whole Sharma just made a stupid bowling. India is a, this is a lose and the match.

जी यही है मेरा मैसेज है लोगों से कि अभी जो कोरोना आया हुआ है ये सच जूट है जूटी तो अल्लाह को पता है तो लेकिन अगर है भी ना भी तो ये लोगों को रमज़ान के अंदर जो है कसरत से अल्लाह का जिक्र करना चाहिए और नबी पाक वसम की सुनतों पर अमल करना चाहिए और कुरान की तलावत करेंगे नमाज़ पढ़ेंगे तो इन हमारा जो पाकिस्तान है उसके जो दुश्मन ममालिक हैं वो कभी पाकिस्तान को मेलेम से नहीं देखेंगे और हम जब तक नबी वम की गुलामी के अंदर हम हैं तो दुनिया की कोई ताकत ना पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा सकती है ना मुसलमानों को पहुंचा सकती है तो मेरी ज़िली इंतज़ामिया से भी ये गुजारिश है कि लोगों के साथ जो है इतना सख्ती से पेश ना आए नरमी से पेश आएँ उसमें ऐसी जवाद मरव साहब हैं डिप्टी कमशनर कासम जदून साहब हैं अडिशनल डिप्टी कमशनर सोंदर शाह साहब हैं दूसरा अपना असरफ खान साहब हैं और अपने टी एम ए के जो लड़के अकबाल हैं शोक साहब सुल्तान साहब हैं जिसटो कूल असर शाह मोहम्मद खान साहब हैं तो ये लोगों के साथ भेजने गरीब लोग हैं उनको इतनी सख्ती से न करें और मेरे वजीर अजम पाकिस्तान इस्लामी जमहरिया जनाब इज़्त माप इमरान खान सबसे गुजारिश है कि वो अपनी गाड़ी पर कंट्रोल करें और ये जो सस्ता बाजार इन्हें लगाया हुआ है ये इसके साथ ड्रामाबाजियाँ न करें गरीब लोगों को मत लूटे अगर ये बाजार के अंदर चीनी है या आटा है या डालडा है ये लोगों तक नहीं पहुँचता यहाँ पर बड़े बड़े माफिया हैं जो इस किस्म के गुज़ारों को लूट के ले जाते हैं गरीब तक ये बात नहीं मिलता तो सिर्फ तस्वीरों तक बात न निकालें और आवाम की खिदमत करें पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद ये बालाकोट के काजी खलील साहब हैं उन्होंने कहा था अपनी मस्जिद में तकरीर में कहा था वो आपको अंदाज दिखाता हूँ अलहमद लामदान तबीर हो गया शफकत हो गया निकावान हो गया नान हो गया आजी ने आजी महमूद खुर्शीद साहब ने मदरसे के लिए दस हज़ार रुपये दिए अल्लाह तुमकत जबरदस्त ये फनी मजाक था लेना शाह की तरफ से यह था कि कोई भी देखने वाले जो नाजरी जो है सीरियस ना ले जी नजरीन मेरे साथ मौजूद है मुनिर शाह मु शाह को अल्लाह तुद अदास नवाजा है बहुत ही अच्छी अंदाज में कमेंटी भी करते हैं उसके अलावा जो है नाज के हवाले से पढ़ते हैं और बहुत ही प्यारी अल्लाह तवाज़ दी है जब भी ये मीडिया पे आते हैं लोगों के चेहरों पर बखेर देते हैं और लोगों की चेहरे बिखेर देते और, और तो अच्छी और प्यारी आवाज़ में जो है लोगों को महफूज करते हैं तो शाह साहब बहुत ही अच्छी और प्यारी शख्सियत के हम हमल है इन शे मुलाकात करेंगे मुनर शाह एक सईद ग्राले से ताल इनके है और पढ़े लिखे फैमिली पढ़े लिखे पढ़े लिखे शख्सियत के हामल है एफ एक्स नहीं, नहीं है बिजनेस कोई भी नहीं है और ये अभी जो है हाल ही इन्होंने एक दुकान डाली हुई है और दुकान के अंदर कुछ पतंग इन्होंने रखे हुए हैं अगर मुहिर अजरा जो देख रहे हैं मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ अलतमाश करता हूँ तो कारोबार बना कर दें और कारोबार के अंदर इनको सेल कर देता है ताकि कारोबार कर सके और ये मेहनत करने वाला बंद है और ये मेहनत करता है ताकि ये कारोबार चला सके वालत इनके ना वालद है ना वालद है इनकी चार बहन है और चार बहनों का एक ही ये भाई है और इनके घर में कुछ भी नहीं है अगर मेरी देखने वाले जितने भी मानसरक के महिर हजरात हैं जो साहेब इस्तात हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ अलतमाश करता हूँ कि आप इस सैद मनीष शाह साहब के साथ तावन करें और इनको कारोबार सेल कर सकते अभी पतंगों का सीज़न है ये सीज़न ऑफ हो गया उसके अलावा पतंगों का फिर सीज़न नहीं होता ये फिर मजबूर हो जाता है इस हवाले से जितने भी देखने वाले मेरे महिर हजरा हैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ अल्तमास करता हूँ इसको कारोबार के हवाले से इसको इन्वेस्टमेंट की जाए या इसको पैसे दी जाए ताकि ये अपना कारोबार वसी कर सकें या अपना रोज़गार खुद जो है कमा सके